दोस्तों हम सबको पता है कि जब हम लोग छींकते हैं तो हमारा आंख अपने आप ही बंद हो जाता है, कुछ इस तरीके से। और ना जाने इस छींक की वजह से क्या क्या हो जाता है। जैसे इन भाई साहब को ही देख लो, एक छींक से सर पे हाईवे बन गया। लेकिन भाई एक रिसर्च में ये पाया गया कि जब भी कोई 60 के स्पीड में गाड़ी चला रहा हो और वो उस समय छींक दे तो भाई उस छींक के दौरान ना एक व्यक्ति 50 फीट तक का डिस्टेंस कवर कर लेता है। मतलब 50 फीट तक आपने कुछ नहीं देखा और गाड़ी को ड्राइव कर लिया। और इसी छींक के चलते हर हफ्ते इंग्लैंड में 2500 एक्सीडेंट्स होते हैं।